हेलो दोस्त, मैं हूं प्रहलाद। ऑडी A4 2009 मॉडल। इसका इंजन ऑयल चेक करना तो कैसा करेंगे। सबसे पहले हम कार को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद 10 से 15 मिनट कार को इंजन चालू रहने देना है। गाड़ी चालू रहना चाहिए 10 से 15 मिनट। उसके बाद में हम यहाँ पे एक कार पे प्रेस करेंगे इसे, तो आपको डिस्प्ले पे इस तरीके से दिखेगा। तो आपको नीचे आना है, यहाँ से आप नीचे आएंगे तो ऑयल लेवल पे आना है। ऑयल लेवल पे आने के बाद हम इसी को प्रेस करेंगे। इसे प्रेस करने के बाद आपको इस तरीके से दिखेगा। तो इसे क्या करना है, हमें कार को स्विच ऑफ कर देना है, बंद करना है। बंद करने के बाद स्विच ऑन कर देना है। स्विच ऑन करने के बाद आपको इस तरीके दिखेगा। उसके बाद हमें 1 मिनट इंतज़ार करना है। 1 मिनट के बाद ये बताएगा ऑयल। 1 मिनट के बाद ही ऑयल लेवल बताता है, क्योंकि ऑयल थोड़ा जाने में समय लगता है, तो थोड़ा समय आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। ऑडी A4 2009 मॉडल। ऑडी A5 सेम ऑडी A5 का भी चेक कर सकते हैं। ऑडी A4 का भी सेम है। थोड़ा सा समय लगता है इसे। एक मिनट का समय लग जाता है। थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना है। थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। उसके बाद में ही ऑयल लेवल बताएगा। हाँ, तो दोस्तों अभी ऑयल लेवल ओके बता रहा है। तो इस तरीके से ऑयल लेवल चेक कर सकते हैं। कार को आपको याद रखना है कि कार को स्टार्ट करना है पहले 10 से 15 मिनट स्टार्ट रहना चाहिए। उसके बाद में ही आपको ऑयल बताएगा, ऑयल लेवल। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।